अस्सलाम वालेकुम। अक्सर पेशेंट्स मुझसे पूछते हैं कि हमें कोई खांसी का अच्छा सा सिरप बताएं जो कि घर में बच्चे, बड़े, बूढ़े सारे अफराद यूज़ कर सकें और उसके नुकसानात बहुत कम हों। तो आज की इस वीडियो में हम सिरप कॉफ़र का रिव्यू करेंगे। सिरप कॉफ़र के इस्तेमाल, फ़वाइद जो हैं इसके, नुकसानात और इसका जो तरीका इस्तेमाल है उसके बारे में बात करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो इसे सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की मेडिसिन के मतलब इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको मिलती रहे। तो नाज़रीन, हम बात कर रहे थे सिरप कॉफ़र की। ये बेसिकली एक हर्बल सिरप है। इसके इंग्रीडिएंट्स की अगर बात करें तो इसके अंदर आईवीवाई लीफ एक्सट्रैक्ट्स मौजूद हैं। आईवीवाई लीफ एक्सट्रैक्ट्स बेसिकली एक पौधा होता है, उसके पत्ते के एक्सट्रैक्ट्स हैं। इस पौधे के पत्ते को बहुत साल पहले से यूरोप और वेस्टर्न कंट्रीज़ में खांसी के लिए इस्तेमाल किया जा रहा था। अब पिछले चंद सालों से इस पौधे के पत्तों के जो एक्सट्रैक्ट्स हैं, इनको सिरप की फॉर्म में खांसी से रिलीफ के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है और इसका बहुत अच्छा रिज़ल्ट है। इसके इस्तेमाल की अगर हम बात करें तो ये बेसिकली खांसी में आराम देता है, बलगम को पतला करता है, छाती में जमा हुआ जो रेशा है, बलगम है, उसको पतला करता है, जिससे बलगम खारिज करने में आसानी होती है। इसके अलावा ये ब्रोंकोडायलेटर है, यानी कि साँस की नालियों में जो तंगी होती है, उसको भी कम करता है। इसके अलावा ये साँस की नालियों में इन्फेक्शन की वजह से जो वर्म हो जाता है, फेफड़ों में जो वर्म हो जाता है, उसको भी ठीक करने में हेल्प करता है। इसकी डोज़ की बात करें तो ये इन्फेंट्स यानी कि 1 साल से छोटे बच्चों में और 1 साल से लेकर 5 साल तक तकरीबन इसकी 2.5 एमएल यानी कि आधा चम्मच जो है, वो सुबह, दोपहर, शाम इसकी डोज़ है। बड़ों में 1 चम्मच से लेकर 1.5 चम्मच तक सुबह, दोपहर, शाम इसकी डोज़ है, वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके इस्तेमाल से एक बात याद रखें कि खाँसी में आहिस्ता-आहिस्ता आराम आएगा। एकदम से ये खाँसी रोकने वाला सिरप नहीं है, तो इसके इस्तेमाल के बाद आपको थोड़ा-सा सब्र और तहम्मुल करना होगा, चूँकि जो अद्वियात हर्बल होती हैं, उनका असर जो है, वो आहिस्ता-आहिस्ता होता है। शुगर फ्री है, घर में शुगर के जो मरीज़ हैं, वो भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चे, बड़े, बूढ़े सब अफ़राद इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साइड इफ़ेक्ट्स बहुत ही कम हैं। साइड इफ़ेक्ट्स की अगर बात करें, तो बहुत कम साइड इफ़ेक्ट्स हैं। शाज़-ओ-नाज़र है कि अगर किसी को ये सूट ना करे तो उसे एलर्जी हो जाए, या बाज़ अफ़राद में इसके इस्तेमाल से मोशन जो है वो थोड़ा लूज़ आ जाता है, यानी कि ये लूज़ मोशन लगा सकता है। आम तौर पर इसके साइड इफ़ेक्ट्स बहुत ही कम हैं। तो ये है बहुत ही अच्छा और मुफ़ीद खाँसी का सिरप। इसको आप घर में रख सकते हैं, बच्चों में इस्तेमाल कर सकते हैं, बड़े-बूढ़े, शुगर के अफ़राद सभी लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव होगी। मज़ीद इस तरह की वीडियोज़ देखने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें। आपसे मुलाकात होगी किसी और वीडियो में नए टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।